કોમ દ્વારા રોટરી ક્લબ ઓફ બરોડા સહયોજી નગરીના સહયોગથી ટાઈમ ટુ ફોકસ ઓન સ્પીરિચ્યુઅલ વેલ્થ સેમિનાર આયોજન બરોડા મેડિકલ કોલેજ ઓડિટોરિયમ ખાતે કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં બહોડી સંખ્યામાં વડોદરા વાસીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા કોમ વેલ્થ કી પાઠશાલા એક ફાઇનાન્શિયલ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કંપની છે જે વર્ષોથી ઇન્વેસ્ટમેન્ટ અને ફાઇનાન્શિયલ ક્ષેત્રે કાર્યરત છે આ સેમિનારમાં મુખ્ય વક્તા તરીકે હિતેશ માલે જેઓ એક્ટિવાલા કોમના ફાઉન્ડર છે તેમણે આ સેમિનારમાં જણાવ્યું કે આવતા પાંચ દસ વર્ષોમાં જ્યારે ભારતની ઇકોનોમી દસ ટ્રિલિયન થશે ત્યારે આપણે પ્રગતિ તો કરીશું પણ એની સાથે આપણે ઇન્વાયરમેન્ટ ટ્રાફિક સિસ્ટા નવી નોકરી માટે કૌશલ્ય વિકાસ પ્લાસ્ટિક ફ્રી ભારત ફોકસ ઓન એન્ટરપ્રિન્યોરશિપ પૈસાનો હેતુ વગેરે બાબતો પર પણ ધ્યાન આપવું જોઈએ જો આ બાબત બાબતો વિશે જાગૃતિ આવે તો આપોઆપ આખો સમાજ જાગૃત થઈ જાય આ સેમિનારમાં અતિથિ વિશેષ તરીકે ડોક્ટર ભાવેશ ભાટિયા મહાબળેશ્વર સ્થિત એક દ્રષ્ટિની વિકલાંગ ઉદ્યોગ સાહસિકતા અને સનરાઇઝ કેન્ડલ્સના સ્થાપક છે સનરાઇઝ કેન્ડલ સિમેન્ટબોતી બનાવતી કંપની છે જે મુખ્યત્વે દ્રષ્ટિની વિકલાંગ વ્યક્તિઓ દ્વારા ચલાવવામાં આવે છે ભાવેશ પેરાલિમ્પિક કેટેગરીની રમતોમાં ભાગ લઈ રહ્યા છે અને તેમને એકસો સત્તર એનએબી જીત્યા છે અને તેઓએ પણ આ સેમિનારમાં તેમના મંતવ્યો ખૂબ જ સુંદર રીતે રજૂ કર્યા હતા सर आज आज हमने एक अच्छा सा प्रोग्राम का आयोजन किया था मैं हितेश माली फाउंडर इक्विटी वाला डॉट कॉम तीस साल से मैं वेल्थ मैनेजमेंट एक्टिविटी के साथ जुड़ा हुआ हूँ अभी मैं रोटरी क्लब ऑफ बड़ौड़ा सयाजी नगरी का भी प्रेसिडेंट भी हूँ मुझे एक चीज़ समझ में आ रही है कि हम सब पैसे की बात तो करते रहते हैं पर हमें पर्पज़ ऑफ मनी समझ में नहीं आ रहा है हमें पर्पज़ ऑफ लाइफ समझ में नहीं आ रहा है एंड दैट इज़ द रीज़न आज हमने एक सेशन का आयोजन किया था बड़ोड़ा में जिसका हमने टाइटल रखा था टाइम टू फोकस ऑन स्पिरिचुअल वेल्थ टाइम टू फोकस ऑन अ लाइफ सेटिस्फेक्शन इंडेक्स लोग शेयर बाजार का इंडेक्स रोज देख रहे हैं बट क्या सेटिस्फेक्शन का इंडेक्स बढ़ रहा है उसके ऊपर आज हमने चर्चा रखी थी हमने यंग जनरेशन मिडिल क्लास सबको ये समझाने की फोकस कर रही थी कि आप चार चीज़ सीखो एक तो कुछ अब देना सीखो फिल्म थ्रॉफी जिसको पावर ऑफ गिविंग बोलते हैं ज़रूरतमंद लोगों को कुछ पैसा रेगुलर बेस में दो अगर आपके पास ज़्यादा है तो सेकेंड आपको डिसिप्लिन सोचनी पड़ेगी आप देखो सालाना चार करोड़ भारत देश में व्हीकल बिकते हैं अगले पाँच साल में बीस पच्चीस करोड़ तो नए व्हीकल आएगा क्या हमारे पास स्कूल कॉलेज में वो डिसिप्लिन सिखाई जाती है क्या हम बड़े लोग ये डिसिप्लिन को फोकस करते हैं आज एयर कंडीशन मशीन सालाना डेढ़ करोड़ बिक रहा है इंडिया में अगले पाँच साल में तो ये दुगना हो जाएगा तो क्या हम लोग ट्री प्लांटेशन एनवायरमेंट सोचते हैं प्लास्टिक यूज़ देखो जहाँ पर हम लोग देखो खाना उसमें खा रहे हैं प्लास्टिक के है, वो एक हमने मैसेज दिया एनवायरमेंट का सबसे ज़रूरी मैसेज दिया कि हम हर एक चीज़ मोबाइल बहुत बढ़ गए तो मोबाइल से क्या होता है ना नेगेटिविटी बहुत स्प्रेड होती है तो वहाँ पर आपको खुद को मोटिवेट रहना है और दूसरे को भी मोटिवेट करना है एक दस साल की बच्ची ने भी आज एक अच्छा सा पाँच मिनट का सेशन दिया मोटिवेशन के ऊपर बुक पढ़ने के ऊपर एंड फाइनली जो एक सबसे ज़रूरी चीज़ लगता है वो है एंट्रप्रिनरशिप सी देश में जॉब करने वाले को बहुत प्रमोट करते रहते हैं और मेरा ऐसा मानना है कि अब बिज़नेस को भी एंट्रप्रिनर यंग जनरेशन को सिखाओ और उसके लिए आज हमने एक बेहतरीन इंडिया के जाने माने स्पीकर डॉक्टर भावेश भाई भाटिया को इन्वाइट किया था जो खुद देख नहीं सकते बट बहुत सारे लोगों को उन्होंने विज़न दिया है रास्ता दिया है 350 करोड़ का टर्नओवर करने वाली कंपनी बनाई है बहुत सारे गवर्नमेंट की ओर से वो मेडल जीत चुके स्पोर्ट्स में भी बहुत आगे है वो देख नहीं सकते तो उनके पास से हमने सीखा कि पर्पज़ ऑफ लाइफ क्या होता है अगर पर्पज ऑफ लाइफ आपको समझ में आ गया तो जब देश एक लाख दो लाख सेंसेक्स की ओर जाएगा टेन ट्रिलियन इकोनॉमी में जाएगा और उसमें देशवासी भी बहुत खुश होंगे यही आज का हमारा मैसेज था थैंक यू